मैं बड़े ही सिंपल पास्ता रेसिपी जो बना रही हूँ, जो कि स्मोकी तंदूरी क्रीम चीज़ पास्ता है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। इतना ज़्यादा कि मेरे बच्चे और हमने तो काफ़ी पसंद किया। आपको पसंद आता है या नहीं? तो सबसे पहले पास्ता लेंगे और उसे बॉयल कर लेंगे और इसे इतना कर लेंगे ताकि थोड़ा क्रंच बाकी रहे। उसके बाद एक लेंगे पैन और उसमें जिंजर गार्लिक को सौटे कर लेंगे और उसमें प्याज भी डालकर सौटे करेंगे और इसमें सारे ड्राई इंग्रेडिएंट और कैप्सिकम डाल के इसे अच्छी तरह से सौटे करेंगे। सॉल्ट डालेंगे और स्प्रिंकल किया मैंने थोड़ा सा वाटर ताकि इसका मसाला जो है उसमें जले नहीं। और उसमें सॉल्ट डालेंगे और अब हम इसमें मलाई डाल देंगे। आप चाहें तो बाज़ार वाली भी मलाई यूज़ कर सकती हैं, मैंने तो मलाई यूज़ किया है अपने घर में जो दूध पे जमती है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा ये देखिए कितना ज़्यादा चीज़ी और कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसमें भी ऐड चीज़ नहीं किया है, फिर भी एकदम चीज़ी सा लग रहा है। तो अब हम इसमें, दरअसल मॉर्निंग का वक्त था, जल्दी जल्दी में कर रही थी काम और मुझे शेयर भी करना था आप लोगों के साथ, तो फिर मैंने फटाफट किया। उसमें कुछ चीज़ें मैं भूल भी गई थी डालना, तो उसमें आपका अगर तंदूरी मसाला है तो ज़रूर से ऐड कर लीजिएगा। और इसमें कसूरी मेथी मैंने डाला था ऊपर से। और चीज़ तो बहुत ज़्यादा, जितना मन करे हाफ़ कप चीज़ डाल दीजिएगा, उससे बहुत ही स्ट्रेची और बहुत ही ज़्यादा बनकर तैयार होता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।